नेशनल कोचिंग सेंटर गुदरी रोड ताजपुर नेशनल इलेक्ट्रिक के ऊपर दे रहे हैं अच्छे पढ़ाई का साधन। डायरेक्टर प्रिय रंजन ने बताया कि वे 6 क्लास से लेकर 12 क्लास तक के बच्चों को अच्छी पढ़ाई करा रहे हैं, जिसमें वो सीबीएसई और बीएसईबी बोर्ड दोनों पैटर्न पे पढ़ाई कराते हैं। उन्होंने बताया कि वे खुद भी पढ़ाते हैं और दूसरे टीचर्स भी रखे हुए हैं पढ़ाने के लिए। पहले एक्स लिखेंगे, उसके बाद वाई। आप बताइए कि अगर नीचे मान लीजिए दोस्तों, अगर आप भी चाह रहे हैं कि आपकी अच्छी पढ़ाई हो आर्ट्स और साइंस दोनों में, तो एक बार इस संस्थान से आप लोग ज़रूर संपर्क करें। इसका एड्रेस है गुदरी रोड नेशनल इलेक्ट्रिक के ऊपर नेशनल कोचिंग सेंटर